सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके मोबाइल फ़ोन में जब आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं उस टाइम पे अगर आपको साउंड नहीं आ रहा है, साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो यह प्रॉब्लम को कैसे आप लोग ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपका साउंड ऑफ है तो उसे कैसे ऑन करेंगे। ठीक है, तो आप अपने मोबाइल फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डर पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देखिए यहाँ पे अगर साउंड की बात करें तो नो साउंड है। अगर आपका नो साउंड है तो आपके स्क्रीन रिकॉर्डिंग में साउंड नहीं आएगा। ठीक है, तो अगर आपको मीडिया साउंड यूज़ करना होगा या मीडिया साउंड एंड माइक को यूज़ करना होगा तो सिंपल आप उसे सेलेक्ट करें। अगर नो साउंड है तो आपके इसमें साउंड नहीं आएगा। ओके। और अगर आपका ये सब सेटअप है, साउंड ऑन है, फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो इसके दो रीजंस हो सकते हैं। एक हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम, दूसरा हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम। हार्डवेयर की प्रॉब्लम में क्या हो सकता है, आपके फ़ोन का माइक ही ख़राब हो चुका होगा। तो उस सिचुएशन में तो आपको अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ेगा। ठीक है। और अगर प्रॉब्लम होगी सॉफ्टवेयर की तो एक बार आप अपने फ़ोन की सिंपल आप लोग रीसेट सेटिंग्स पे जाके एक बार सेटिंग्स को रीसेट करें। ठीक है। सिंपल आपको इन मेथड का यूज़ करना, डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।